हाँ दोस्तों, आप सबको मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। मैं इस वीडियो में आपको टॉस मैच करना बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। जिस टीम के साथ बोलूंगा उस टीम के साथ आपको टॉस मैच प्ले करना है, तभी आपको प्रॉफिट होगा, नहीं तो ऐसे आप सबका लॉस भी हो सकता है। तो बहुत कुछ बातें हैं, जैसे कि टॉस कौन जीत रहा है, मैच कौन जीत रहा है, आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। और आपको हमेशा आपको टॉस मैच दिया जाएगा, हमेशा आपको प्रॉफिट कराया जाएगा और डेली टॉस मैच का अपडेट दिया जाएगा। जैसे कि मैं बता दूं, यहाँ पे थाईलैंड और आयरलैंड के बीच में ये टॉस और मैच है। थाईलैंड टॉस मैच जीतेगा या आयरलैंड टॉस मैच जीतेगा, ये मेरा प्रिडिक्शन होने वाला है। तो मैं जिस टीम के साथ बोलूंगा उस टीम के साथ आपको खेलना होगा, तभी आपको प्रॉफिट हो पाएगा, नहीं तो ऐसे आप सबका नुकसान हो सकता है। मेरे भाई मेरे दोस्तों, जल्दी से जाइए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा और आपको हमेशा टॉस मैच मिलेगा, हमेशा आपको प्रॉफिट होगा। तो बहुत कुछ बातें हैं जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमेशा आपको टॉस मैच का अपडेट मिलेगा।